हेलो भाइयों, आज हमने हमारे मुर्गियों के दाने के बर्तन की रस्सी लगाई है ताकि इसको अपने हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। हाइट ज़्यादा होगी ऊपर कर सकते हैं, नीचे करना हो नीचे कर सकते हैं। ये अभी लगाई है और ये देखिए अपनी मुर्गी भी पाइप पे बैठने लग गई है इधर।